see a spider inside. Dude, don't grab the spider. Because that's... क्या हुआ, क्या देखा आपने? I saw the spider inside. Tried to cover किधर है? with this one. But... Show Tariq the spider. Look! The spider! The spider! See? इधर मार दो स्पाइडर को। No! I'm not going to. Did you close the door by car? अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आपका भाई राना तारिक, क्या हाल चाल है जी। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे अपने और अपने घर वालों के साथ। दोस्तों, जैसा कि आपने भी देखा कि आज सारे बच्चे ना मेरे पास ही हैं। आज जोया भी है और ईज़ा भी है। और ये आपको मेरी कार नज़र आ रही है। जब से मैंने ली है कार, तकरीबन 1 मंथ हो गया ना जोया मुझे कार लिए हुए। कितना टाइम हो गया? 1 महीना। 1 महीना जी, 1 महीना हो गया। तो कार को ना बेबी को वॉश नहीं किया अभी, तो आज ना बेबी को करेंगे वॉश। सारी काफ़ी गंदी हुई है कार, क्योंकि बारिशें हो रही है ना काफ़ी आजकल। तो ईज़ा जाके उधर से मेरा सामान लेके आओ, गाड़ी धोने वाला। ऑफिस नहीं पड़ा, ऑफिस के अंदर एक बाल्टी पड़ी, उसके अंदर सारा सामान पड़ा। बाल्टी उठा के लेके आओ। चलो आओ मेरे साथ, आओ, आ जाओ। हाँ जी, आज दोस्तों ये ना 3 गाड़ियाँ हमने धोनी है आज। एक ये वाली धोएंगे, एक ये वाली और एक वो पीछे वाली। चलो आ जाओ। हाँ जी, क्या? ओके, इधर कह रही मैंने हेल्प करनी। ये इधर हमारा सामान पड़ा हुआ है इस कमरे के अंदर, गाड़ियाँ वॉश करने वाला। ये देखो पड़ा हुआ, ये देखो, ये वाली बाल्टी उठा लो इसको। हाँ जी, और ये सब भी आ चुके हैं जी। ले आओ, उठा के बाहर आ जाओ, आ जाओ, चलो उठाओ और चलो। इधर छोटे छोटे ना तौलिए पड़े हुए, वो गाड़ी धोने के लिए मैं रखे थे इधर। वो मेरे ख्याल में तुमने घुमा दिया, मुझे नए उठाने पड़ने हैं। अब मैं नए वाले लेके आया। पाइप उतरा हुआ है, ठीक है। इनमें से 1-2 तौलिए निकाल लेते हैं, छोटे छोटे। 1 2। ये जी अब बच्चों ने मेरी हेल्प करनी है। इसको करूँगा मैं यूज़, ठीक है जोया? तुमने सिर्फ पानी डालना है, मैंने इसके साथ साफ करना, ठीक है? ओके, चलो आ जाओ। Are we gonna get this wet? हाँ जी, इसको वेट करेंगे तो धोएंगे। पानी पड़ा? हाँ, वो पाइप ऑन करो ज़रा, उधर से पानी ऑन करो पीछे से। ये पाइप भी मुझे लगता है नया लेके आना पड़ना है ना जोया, क्योंकि ये थोड़ा सा ना हार्ड सा पाइप है। ईज़ा, आप कपड़े लेके आइए घर से। अगर आप कपड़े गीले हो गए सारे, फिर कौन से कपड़े पहनोगी आप? अपनी मम्मा को कह दो फोन करके आपके लिए कपड़े ले आए। और हैं नीचे पहने हुए हैं, चलो फिर ठीक है। So guys, me and Reza are filling up the bucket. Okay, that's enough. छड़ दे ठीक रहा। इसके अंदर ये डाल हमें क्या देना। मिलेगा? हाँ जी, की मिक्सर वो है। जो बहुत हैं? मिक्स करो, मिक्स करनी है। मिक्स आ देना करता हूँ नहीं। It's gonna get yellow Tariq. I got my shoes wet, guys. Not mine. इधर ये मुझे दो आप जरा। What? इधर आप थोड़ी इंग्लिश ना कम बोलो, तुम्हें पता ना मुझे इंग्लिश समझ नहीं लगती इतनी। थोड़ी इंग्लिश जरा फनकारी काट मारो जरा, ओके?
ਆ ਦੇਖ ਲੈ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਮਨਾ ਕਰਦਾ ਫਿਰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਬੋਲੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ Isa, no English. ਨੋ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ No English. ਸਮਝਿਆ ਕਰ ਚਲੋ ਗੱਲਾਂ ਕਰੋ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਆਲੋ ਮੈਂ ਪਾਣੀ ਹੁਣ ਤਾਂ ਚ ਪਾਣੀ ਗੱਡੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਡਾਉਂਦੇ and then we're gonna scrub it with the water. ਪਾਈਪ ਉਤਾਰੇ ਇਸ ਵੀ ਪਾਈਪ ਨਾ ਕਰੋ ਇਸ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਖੋਲ नहीं फूल आप ही आ जाइए ਉਹ ਬੰਦੋ ये wait मैं कर दी I know look the camera skateboard to the guys, Imani is here too. Iman, say hello. Hey you. It was squeaky clean. उतरता देंगे नहीं These other come dekhiye. Good job, Isa and it is. Look at this squeaky clean. Clean this right here. You see that orange stuff? Clean that. Let's go back to Tatu is here. Oh, now the window scrub right there. उतर गया कहीं Is watching. Iman is watching her baba. Scrubbing. Say hello, money. Ooh, you're so cute. She said hello. Isa is watching the car too. Say hi, Isa. With her other hand. Oh my gosh. His good scrubbing. Zane's bad washing. जोया Are you blind? इसने अभी क्या किया तुम्हें फ्लिप किया था अभी पता नहीं पता नहीं क्या किया इसने ऐसे ब्रेक लगाई है तो खड़ी कर दी है दोस्तों आपको ऐसे के पीछे हमारे बड़ा खूबसूरत किस्म का एक खेत नजर आ रहा है तो हम आए हैं जी इधर से आज साग तोड़ने के लिए मैं जिंदगी में फर्स्ट टाइम साग खाया तो बड़ी दफ़ा है मैंने लेकिन तोड़ा मैंने कभी भी नहीं है क्या तुमने कभी तोड़ा साग अपने हाथों से तुमने कभी तोड़ा हाथ से साग अपने हैं साग तोड़ा कभी कि नहीं तोड़ा जोया तुमने ओ सच मैं भूल गया था हमारे साथ ईमान भी आई है आज हमारे साथ ईमान अस्सलाम वालेकुम क्या हाल चाल है ईमान बड़ी खुश है तुमने तो कभी तोड़ा साग नहीं अच्छा जी इन्होंने किसी ने साग नहीं तोड़ा सिर्फ ख्यान ने तोड़ा या मेरे ख्याल में जोया ने तोड़ा ठीक है मैंने फर्स्ट टाइम ही तोड़ना है साग
तो ये देखिए कितना प्यारा खेत आपको नज़र आ रहा है दोस्तों। तो ये मुझे ख्यान साहब बल्कि अम्मी भी साथ आई हुई हैं, दरवाजा तो खोल दो ना, अम्मी बैठे सुकून ना देखन बाहर। आ जाओ बाहर के अंदर बैठे हैं ना। वो अम्मी हमें देखेंगी खड़ी होके इधर गाड़ी में बैठ के। अच्छा ख्यान साहब मुझे बताओ ये साग कौन सा है, कौन सा? पहले मुझे बताओ, अंदर जाना पड़ेगा थोड़ा सा जी, अंदर चलते हैं। अच्छा नहीं ये कौन सा, ये नहीं कौन सा साग है? ग्रीन होना नहीं ये तो छोटा नहीं है बहुत पत्ते, ये तो हैं। हाँ वो जो बाजार में हम ले गए थे वो तो बड़े बड़े पत्ते होते हैं। हैं? अच्छा जो तुम लोग घर पे खाते हो वो यही होता है। चलो फिर लिफाफा लेके आओ जी। चलो ना एक दूसरे तंग ना करो यार, लड़ो ना एक दूसरे से। हाँ जी ये जिसने तोड़ना है ना वो तोड़े, बाकी लिफाफा एक बंदा हाथ में पकड़ ले, ठीक है? इसको मैं पकड़ लेता हूँ। जी दोस्तों अपना सारे टाइट हो चुके हैं, साग भी तोड़ लिया, गाड़ियाँ भी वॉश कर लिया। अब हम बनाते हैं जी स्वीट पोटैटो। और ख्यान साहब आपको स्वीट पोटैटो बनाने का एक तरीका सिखाते हैं, बड़ा ही सिंपल तरीका है। जल्दी जल्दी ज़रा ख्यान ये फॉइल पेपर के अंदर पैक करो ना ज़रा इनको, जल्दी जल्दी। जहीन इधर आओ, इनको करो ज़रा पैक इसके अंदर। ओहो हाँ क्या ये कर रहे हो? ये देखें जब ये ख्यान आपको तरीका दिखाया, वो ख्यान वो यार थोड़ा लगाओ ये वाला, वो ख्यान सा ओके। यानी फॉइल पेपर के अंदर इसको हमने पैक कर दिया है स्वीट पोटैटो को। इसी तरह सारे जो है स्वीट पोटैटो फॉइल के अंदर पैक कर देंगे हम, ठीक है? ये 2 हो गया। जो हमारे पास ये शकरकंदियाँ तकरीबन को 10-12 तो हमने सारी जो है फॉइल पेपर के अंदर पैक कर दी हैं। और आपको नेक्स्ट प्रोसेस दिखाते हैं इसका। अब ना इसको क्या करना है, अब ये देखें जब सारी जो फॉइल पेपर के हमने शकरकंदी लगी थी सारी स्वीट पोटैटो, ये अब हमने कॉलम के ऊपर रख दी है सारी। ये कॉलम के ऊपर आ चुकी हैं सारी। अब थोड़ा इंतज़ार करेंगे तकरीबन कोई 20-25 मिनट, फिर आपको खोल के दिखाएंगे फॉइल पेपर के अंदर से। ये देखेंगे दोस्तों हमने एक और लेके आओ ज़रा, 1-2 और निकाल के लेके आना ज़रा। छुरी किधर है छुरी? ये अब देखते हैं जी। ओहो हो ज़बरदस्त हो गई बन चुकी है। ये आपको नज़र आ रही है माशाल्लाह। ये देखें ज़रा, ओहो बहुत ज़्यादा गर्म है, तो पूरी गल चुकी है। ये देखें मैं आपको छुरी मार के दिखाता हूँ। ये देखें तो माशाल्लाह। ये अब इसको ऊपर नींबू और नमक छिड़के खाएंगे। और ये सारी जो है शकरकंदी हमने इसी तरह बनाई है। 1-2 और लेके आते हैं फिर चेक करते हैं। ये जोया खा के देख रही है, जोया गुड है। ईजा को भी ट्राई करो, इधर जल्दी इधर आओ, ट्राई करो जल्दी इधर आओ। चाट में जल्दी आओ। ईजा भी ट्राई करेगी, जल्दी आ जाओ। ये देखो जी ईजा को मैं थोड़ी देता हूँ काट के, फूंक मार के दो जरा इसको ज़रा। ईजा ये देखो, चलो सोया तू भी फूंक मार के दे, देखो बताओ कैसी है। गुड है। हो गया। ये देखिए जब दूसरी आ गई है इधर जोया खोलेगी इनको, कवर में से निकालेगी इसे। गरम है, कितने लेयर पाया? ये बहुत ज़्यादा हमने ना फॉइल इसके ऊपर लगाया था। देखते हैं जी, ज़बरदस्त ले जी। ये देखें दोस्तों ये बिल्कुल ये भी हो चुकी है। ये देखें मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें ज़रा, ये देखें तो बहुत ही मज़ेदार शकरकंदी बन चुकी है। मीठी शकरकंदी है। तो इसके साथ ही आज की वीडियो को इधर ही करते हैं एंड इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट वीडियो में करेंगे दोबारा मुलाकात। हम ज़रा शकरकंदी खा लें ज़रा नींबू और चाट मसाला छिड़क के ज़रा।